सब्सक्राइब कीजिए मेरे YouTube चैनल हेल्प डेस्क को और बेल के आइकॉन पर क्लिक करके इसको ऑन कर दें ताकि आपको मेरी लाइव वीडियोस मिलती रहें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में MX प्लेयर के कोडेक्स के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, MX प्लेयर एक ऐसा प्लेयर है जो कि एंड्रॉयड पर सबसे ज़्यादा मकबूलियत रखता है। तकरीबन दुनिया में 5 मिलियन प्लस लोग इस वक्त एंड्रॉयड के MX प्लेयर को यूज़ कर रहे हैं। तो इसमें एक थोड़ा सा कमी है, वो ये है कि ये कुछ वीडियोस को सपोर्ट नहीं करता। जैसे मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। ये मेरे पास एक सॉन्ग है राहत फ़तेह अली का। सॉरी, ये ऐड ओपन हो गया है। ये मैंने सॉन्ग चलाया तो इसमें एक एरर आ रहा है, अभी आएगा, ये देखें। MPEG-2 वीडियो इज़ नॉट सपोर्टेड। तो इसकी वजह से ना ये चल नहीं रही है वीडियो। तो ये हमें ना इस से रिलेटेड एक कोडेक इंस्टॉल करना होगा MX प्लेयर में। उस रिलेटेड मैंने ये वीडियो बनाई है, आपको मैं दिखाऊंगा कि ये कोडेक हमें कहाँ से मिलेगा और ये कोडेक कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने अपने ब्राउज़र की सेटिंग में आना है, सॉरी MX प्लेयर की सेटिंग में आना है। मैं इसकी सेटिंग में आता हूँ। ये सेटिंग में कैसे आते हैं, ये जो 3 डॉट्स बने हैं ना, जब आप MX प्लेयर शुरू में चलाओगे तो ये इस शेप में आएगा और इसमें जो 3 डॉट बने हैं इस पर आप क्लिक करोगे तो ये सेटिंग ओपन हो जाएगी। जैसे आप सेटिंग के पेज पर आओगे तो सेटिंग पर आपने क्लिक करना है। अब इस सेटिंग में आपने सबसे पहले आना है डिकोडर सेटिंग पर। डिकोडर बेसिकली कोडेक पर मुश्तमिल होता है, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए और कर्सर को नीचे की तरफ घुमाते जाएं, सबसे एंड पर आ जाएं। अगर आप सबसे एंड पर आएंगे तो आपको नज़र आएगा कस्टम कोडेक। बेसिकली ये कस्टम कोडेक वो कोडेक है जो इसकी रिक्वायरमेंट है। असल में MX प्लेयर को जब भी कोई हम इंस्टॉल करते हैं मोबाइल में, तो MX प्लेयर तो सबके लिए यूनिवर्सल है, लेकिन हर एक मोबाइल का एक अपना कोडेक होता है। तो वो कोडेक MX प्लेयर ख़ुद से जो है ना पूरे मोबाइल का करके सर्च करके हमें बताता है कि ये वाला आप कोडेक यूज़ करें। तो जो ये कोडेक अभी दिखा रहा है कस्टम कोडेक, ये हमने कोडेक यूज़ करना है। इसको अब हमने सर्च कहाँ से करना है वो मैं आपको तरीका बता देता हूँ, ठीक है। आप अपने ब्राउज़र में जाएं, गूगल ओपन करें और गूगल में आपने लिखना है MX प्लेयर कोडेक, ठीक है। ये नोट कर ले, MX प्लेयर कोडेक। जैसे आप इसको खोलेंगे तो इसके मुख्तलिफ लिंक्स हैं, लेकिन हमने अपने जो इसकी ओरिजिनल वेबसाइट है उसके ऊपर जाना है, अपनी इसकी वेबसाइट। ये देखें MX प्लेयर download.go, इस पर हमने क्लिक करना है। तो ये वेबसाइट का लिंक ओपन हो गया है। अब जब ये पूरी वेबसाइट ओपन हो जाए तो आपने कर्सर को नीचे की तरफ ले जाना है और सबसे एंड पर ना इसके कोडेक्स हैं, ये देखें। ये इसके ना 5 कोडेक्स हैं, मुख्तलिफ मोबाइल मुख्तलिफ कोडेक को सपोर्ट करते हैं। जैसे अभी मैं Huawei Y7 प्राइम यूज़ कर रहा हूँ, तो उस मोबाइल का ये देखें, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें जो कस्टम कोडेक हमें चाहिए वो है ARM-V7 नियॉन। बेसिकली ये नियॉन जो है ना हमारे पास कोडेक है, तो हमने ये नियॉन कोडेक यूज़ करना है। अब हम कैसे करेंगे, हम इसको क्लिक करेंगे, ये MX नियॉन, बेसिकली ये नियॉन जो है यही कोडेक है। अगर आपका मोबाइल x86 टेगरा 3 टेगरा 2 या AIO सपोर्टेड है तो आप वही डाउनलोड करें जो आपका रिलेटेड है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, ठीक है। अब मेरे पास ऑलरेडी नियॉन का कोडेक डाउनलोडेड है, तो मैं वहाँ से ही पिक कर लेता हूँ। अब इंस्टॉल कैसे करना है, इंस्टॉल करने के लिए आपने फिर MX प्लेयर की सेटिंग में आना है, वही कस्टम कोडेक पर। अब आपने क्या करना है, अब आपने इस कस्टम कोडेक पर क्लिक करना है और डायरेक्टरी में जाके आपने जो आपने डाउनलोड किया है जिस जगह पर, उस डायरेक्टरी में जाना है। मैंने UC ब्राउज़र से किया है डाउनलोड, तो ये UC ब्राउज़र को खोला। अब इसमें आप देखेंगे MX नियॉन MX प्लेयर download.go के ज़िप के नाम से एक फ़ाइल पड़ी है। ये जो फ़ाइल है ये बेसिकली कोडेक है जो डाउनलोड हुआ है। आप भी डाउनलोड करेंगे, ज़िप फाइल आएगी, आपने जस्ट इस ज़िप फाइल पर क्लिक करना है। ये देखें, मैंने क्लिक किया और उसके बाद ये ऑप्शन मुझसे पूछ रहा है रीस्टार्टिंग ऐप टू रीलोड
कोडैक। अभी हमारा जो कोडैक है वो इसके अंदर इंस्टॉल हो गया। जैसे मैं ओके करूँगा तो MX प्लेयर एक बार बंद होगा और उसके बाद दोबारा चल जाएगा। तो ये कोडैक इंस्टॉल हो गया होगा। ये खुद ब खुद ही MX प्लेयर चलेगा, आपने कुछ नहीं करना। जैसे ही ये MX प्लेयर चल जाएगा तो अब आप उसी फोल्डर में, मेरे पास UC ब्राउज़र में वो डाउनलोडेड था, तो उसी फोल्डर में दोबारा जाते हैं और मैं दोबारा वही वीडियो चलाता हूँ, राहत फ़तेह अली ख़ान की। अब देखिएगा, अब ये वीडियो चल पड़ी है। ठीक है, ये मैं आवाज़ बिल्कुल कम कर रहा हूँ क्योंकि कॉपीराइट का इशू है, तो इसलिए जो है ना मैं आवाज़ कम कर रहा हूँ। और अब ये देखें वीडियो चल पड़ी है। अच्छा, इसके अगर आपके मोबाइल में कोई वीडियो चलाते हैं और आपके पास ये वाला एरर नहीं आता, MPEG की बजाय अगर ये आता है कि साउंड नॉट सपोर्टेड या AC3 साउंड नॉट सपोर्टेड, तो तब भी आपने यही कस्टम कोडेक जब इंस्टॉल करेंगे तो आपका MX प्लेयर सारे वीडियोस को सपोर्ट करने लग जाएगा। उम्मीद है मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार होगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अपना